मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। वंदना की दुनिया में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसे कि आज संडे है तो आज होने वाला है फन डे, क्योंकि आज हम मस्ती करेंगे थोड़ी बहुत। आप सरदार जी क्यों बने हुए हैं? सारे टॉयज ला रखे हैं और खेलने में लगे। ये लो, पटक पटक के मारो इसको, पटक के। ओए सरदार, सरदार जी क्लैप करो, क्लैप क्लैप क्लैप। सरदार खेल रहा है। हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग आ गए हैं आप लोगों के सामने एक न्यू चैलेंज लेके। तो फ्रेंड्स, चैलेंज ये है कि हमारे पास है एक बॉल और इसमें है बहुत सारी पर्चियाँ। तो हमें करना ये होगा 1 बाय 1 सबको पर्ची पिक करनी होगी और पर्चियों में लिखे हुए हैं कुछ साउंड्स। तो जो पर्ची पिक करेगा उसे वो साउंड्स एक्ट करके दिखानी है कि क्या है और बाकी को गैस करना है कि क्या है। तो शुरू करते हैं फ्रेंड्स शिवम से। पता ही नहीं चल रहा। तो शिवम से शुरू करते हैं। शिवम को इस टास्क का कुछ अंदाजा नहीं है, मेरे को तो पता भी था। आज भावना की बारी। तो चलो भावना तो भावना से शुरू करते हैं। भावना पिक करेगी और हम दोनों गैस करेंगे कि किस चीज़ की साउंड इसने निकाली है। फ्रेंड्स, भावना पिक करने जा रही है। देखते हैं इसके में कौन सी साउंड आती है। गाइस, मम्मी खेलने के लिए कह रहे पर हम खेलने नहीं देते। मम्मी का भी मन वो भी आना चाहिए। मम्मी, आपको नेक्स्ट चांस मिल जाएगा। तो भावना साउंड करके दिखा रही है इसमें। खराटे। तो फ्रेंड्स, ये थी खराटे की साउंड। शिवम ने गैस कर पाया साउंड। वंदना ने 1, शिवम 0, शिवम के 0 पॉइंट। और क्या पॉइंट सिस्टम में आप देखते हैं। नहीं भाई, गटर नहीं होती खराटे। और शायद तुम लोगों ने लिखा होगा। मेरा देखते हैं मेरे चीटिंग अरे यार, व्हाट इज इट? स्टमक अपसेट। करेक्ट, स्टमक अपसेट का है ये साउंड का, स्टमक अपसेट का। तो फ्रेंड्स, आप शिवम ये क्या बात हुई यार? तो शिवम भी 1 एंड मैं हमारा तो नहीं होता कभी। शिवम को दोनों को 1 मिला। तो शिवम की ये कृपा करना देवी। देखते हैं शिवम की भी क्या क्या है। तो ये स्लैप का साउंड था। 1 एंड 3 से 2 तो हुआ तेरा भी। मैंने 3, 1, 1। तो 3 तो हुए। तूने तो फर्स्ट राउंड में तो तूने 1, 2 1, 3, 2। 2, 2, 1। अब भावना की चांस है। भावना के देखते क्या आता है। पर्ची रख लूँ मैं अपने पास, घर ले जाऊँ। मुझे सांस रोक के रखनी पड़ेगी वरना मेरा हम दोनों ने गैस किया। एक पॉइंट 3 एंड 2। मैं अभी भी 2 पे हूँ। गाइस, मैं बहुत एंटरटेनिंग हूँ ना। थैंक यू सो मच। बेबी क्या है? बेबी क्या है? मैंने ध्यान तो मारना। मैं गाइस से बात कर रहा था। नहीं कर रहा, दोबारा से क्या जाए। अब शिवम नहीं, आपका फोकस किधर है? कोई बात नहीं, बहुत सारी पर्चियाँ देखते हैं शिवम के में क्या है। अनोइंग। अरे ये कैसी आवाज निकल रही है? फ्लैश। ये पता ही इट्स अ फ्लैश शॉट। और कैसे फ्लैश फ्लैश। तो तुम्हारे 3 है, मेरे 4 हो गए हैं। चलो ठीक है। और शिवम के 2 ही है अभी। मेरे हम हिंदी में जाते हैं, भावना को ज्यादा चलो किसको पर्चे गाइस, हम इंग्लिश पढ़ेंगे। रिमेनिंग किसका? मेरे? हाँ। प्लस करते रहते हैं बाद जवाब में क्या आता है? खोलना। तेल खोलना। बॉइलिंग वाटर। बॉइलिंग तेल भी हो सकता है। तेल क्या बात हुई? तेल का गाइस, तेल भी खोलता क्या आता है? तेल तड़ तो मेरे 4, 3 शिवम के। अब मेरा टर्न है। फर्स्ट बताना भाई। ऐसे तोड़ना होता है भाई। ये तो चिटिंग चल गई मेरे साथ। ये कैसे आवाज निकलेगी? पॉज करिए। बता दे क्या निकाल, किसकी निकालनी? मैं निकाल दूँगा। कुत्ता किसकी निकालनी बताओ? नहीं, पेट खराब होना। 40
वाटी पलक अगड़ा बहु बहु मतलब डॉगी बहु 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 है क्या होता है बबल्स बबल ये तो भाई सीधा बोले बल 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 बबल बबल्स की साउंड कैसे नहीं गाइस बबल 5 4 3 ऐसी तो थी गाइस मेरे को जानबूझ के हराया जा रहा है सपोर्ट गाइस सपोर्ट गाइस पूरी यार हमारे कितने हो गए 4 5 हाँ दशुम भी वही होता है भाई 5 चल शू 5 6 3 भावना मेरा ध्यान गेम में नहीं है मैं क्या हो लीड रहा कर रही हूँ है ये सब आज मेरे साथ फुल चीटिंग हो रही है ये क्या था छींकी दरवाजा खुला है ये रहा हाँ, है ये तो बहुत इजी था बहुत ही इधर है एक्टिंग अच्छी की है एक्टिंग अच्छी की है वैसे हाँ बब बम ककारी ये गाइस तुम दोनों ने पर्ची बनाई है साफ सुथरी बात है इसको पता ही नहीं चल रहा आपस में डिसाइड चलो। आज ये गेम पूरा नहीं हो जाता है मैं तो 7 गेस्ट 6 अपीयरेंस के लिए आया हूँ मैं and गेस्ट 3 हूँ और ये मेरे को क्लियर है गाइस कोई नहीं आप जान सकते हैं बस मैं तो सिर्फ एक हेल्प कर रहा हूँ सैंडल ना सैंडल के साइड किसी ने पर्ची बनाई है मेरे को लगा ये करेगा टिक टॉक सैंडल साउंड टिक टॉक टिकटॉक तो टिकटॉक अब बैन है हो गया गाइस भावना का टर्न। गवर्नमेंट ने बैन कर दिया मैं टिकटॉक मामले की करने देखते हैं मम्मी आपको भी मना आ जाओ ना खेलोगी मम्मी मम्मी ये किस चीज की साउंड है आप ही देखो इग्नोर करना फिर हारेगा फिर रोएगा गाइस गाइस मैं नहीं रोऊंगा गाइस अरे प्लीज शी टेक ऑफ अगेन गाइस मम्मी का भी बहुत मन है मम्मी आ जाओ एक फ्रेम में तो आ जाओ अब मेरा टर्न है देखते हैं टिकटॉक टिकटॉक ये दोबारा आगे नहीं माना जाएगा मैं दूसरी पर्ची पिक कर लेती हूँ क्योंकि वही डालती शायद दोबारा नहीं मेरी जेब में जा रही है ये भाई ये पार्ट वाली पर्ची थी ये इन्होंने मुझे बता दिया कि पार्ट वाली पर्ची है ये तो चीटिंग करने का ब्लास्ट ही होता है इसके माइंड में कुछ और चल रहा है तो हम क्या करें ये ऐसे करता है इसलिए इसको क्योंकि नहीं है आज तो पूरा हराने के शिवम की लास्ट पर्ची बची है तो देखते हैं मैं कोशिश करूंगा डोरबेल है ये तो ये गेम आप खुद बताओ ये टाइम था पर्ची इन्होंने बनाई नहीं वो बनाई पॉइंट्स और शिवम गया है हार शिवम पहली बार गेम लूज कर चुका हमने प्लानिंग की थी कि अब इसको हराना है खाने पीने का टास्क करते तो ये जीत जाता है तो अब की बारी हमने प्लान किया था कि इसको हराना ही हराना है तो ये नेक्स्ट टाइम से मम्मी डिसाइड करेगी पर्ची मम्मी डिसाइड करेगी इस बार हमने इन्होंने सोचा आपस हुआ था में कि हम बनाए जीत गए के रहे। पूरा भाई तुमने प्लान। फाट वाली पर्ची नहीं बनाई वेयर इज दैट पार्ट एक फाट वाली पर्ची थी गाइस मुझे याद था पार्ट वाली एक पर्ची है तभी मैंने बोला था हाँ थी तो फाट वाली पर्ची थी गायब हो गई है पता नहीं कहाँ चली गई वो पर्ची पता नहीं मिसप्लेस हो गई है तो फ्रेंड्स हम आज का टास्क यहीं पे एंड करते हैं और उम्मीद करते हैं आपको आज का टास्क पसंद आया हो तो फ्रेंड्स वीडियो एंड करने से पहले हम सब आपको बोलना चाहते हैं कि प्लीज़ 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 हमारी वीडियो को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और कमेंट भी ज़रूर करें इसी के साथ हम यहाँ पे अपनी वीडियो एंड करते हैं फिर जल्दी करो, मिलते हैं सांस न्यू रोक ब्लॉग रखिए। में सांस रोक के बैठे क्यों भाई ये सांस रोक के बैठा है फाट तो नहीं करना नहीं शिवम ऐसा हो जाऊंगा ना मैं अच्छा तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में बाय क्वेश्चन आंसर राउंड शुरू करते हैं उससे पहले हमेशा की तरह हम उन सब लोगों का नाम अनाउंस करते हैं जिन्होंने कल के क्वेश्चन का आंसर दिया तो फ्रेंड्स उनके नेम हैं उनके नेम है जीजा जी मिस्टर अभिषेक गौतम भैया मिस्टर छोटू कुमार शिव सिंह एंड शशि भूषण तो फ्रेंड्स थैंक यू सो मच एंड आई थिंक गुड़िया धीमान भी गुड़िया धीमान भी है क्या हाँ गुड़िया धीमान भी है तो फ्रेंड्स थैंक यू सो मच जो आपने इस क्वेश्चन का आंसर दिया और हमारी वीडियो को रिस्पांस दिया इसी के साथ हम ये वीडियो एंड करते हैं और आने से पहले हम आज का क्वेश्चन पूछ लेते हैं तो आज का क्वेश्चन है आज का क्वेश्चन है दो आई हैव अ वन आई बट आई कांट सी ऐसी कौन सी चीज़ है
जिसके पास एक आँख है, होती है लेकिन वो देख फिर भी देख नहीं नहीं सकता। तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आप इस क्वेश्चन का आंसर भी कल कमेंट सेक्शन में जरूर देंगे। तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय। अंधन को आंख देत कोड़न। भाई आ गया। इसके लिए मैं फाड़ वाली पर्ची नहीं है, उदास हो रखा है कि मेरी फाड़ वाली पर्ची की। इसकी फाड़ वाली अगर तेरे में आती फाड़ वाली पर्ची तो साउंड कैसे निकालता है? कैसे निकालते ऐसे करता है, ये ऐसे साउंड निकालता है। खराटे वाले आते तो खराटे वाले तो मेरे को फाड़ वाली कैसे निकालता है? गाइस मेरे मम्मी को देख के आई है। मम्मी फोन की पे लेते तो ना। भरी था मम्मी मम्मी देखेंगी कल ये वीडियो मम्मी को जोकी वाली बात तो ये हुई कि मैं एक दिन मेरे को खराटे ले रहा, मुझे खुद पता चल रहा, मैं कंट्रोल नहीं कर पाया। बस मैं सोया और मैं खराटे भी ले रहा था। तेरे को मैं सुनाई कह रही थी हूँ, आज? हाँ कभी मुझे- कभी ऐसे होता है, हम कराटे लेते कह रहा है हैं। क्या हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, रोक नहीं पाया मैं अपने खराटे। खुद ही पंच मारता है, खुद ही हंसता है। अपना फेवरेट है अपने ये। पंच पे खुद ही हंसता है। ये फेवरेट है अपना खुद ही। बहुत कॉमेडी हुई थी, मैं हंसता रहा था उसे। किस दिन? जिस दिन ऐसी किस दिन? मैं सोए तूने सोए ना हंस रहा था। आवाज कैसे निकाली थी वंदना दी, कैसे बोलती है? कैसे? हाँ लास्ट में कल मेरी नकल कर रहा था तू। कब बोला मैंने तेरे को ऐसे? कैसे देख बोला? ले। ये क्यों बने रही है? मैंने तो कभी नहीं बोला, कभी नहीं बोला ऐसे। बोला मैंने तेरे को कभी मारेगी तो नहीं तेरी बिहाइंड द कैमरा। बिहाइंड द कैमरा होएगा इसका, धूम पिचक धूम। दीदी मैं बता ओके गाइस।